सो फाइनली नमस्ते, कैसे हैं आप सभी लोग। तो हम लोग आ चुके हैं अभी भाटपार रानी में और आज हम लोग का पेपर है तो हम लोग अभी कॉलेज में जाने वाले हैं। तो ये देख सकते हैं, ये हमारा कॉलेज। तो ये हम लोग आगे आज सभी बच्चों का पेपर वगैरह है तो सारे बच्चे आ चुके हैं। देखिए गाइस, ये हम लोग का कॉलेज टूर देख सकते हैं आप लोग। कैसा लगा हमारे कॉलेज। ये हम लोग का लाइब्रेरी है, इसमें हम लोग बैठ के किताबें वगैरह पढ़ते हैं। और ये हम लोग का कॉलेज है, इधर हम लोग का क्लासेस चलते हैं। तो बने रहिए हमारे इस कॉलेज में, देख सकते हैं आप।